हाय सांग माने नमस्कार। आशा करें आपण मैंने सब भल थे। तो सबुदिन भाया आज भी गोटे नुआ भिडियो आपण मानक स्वागत। तो आज हूँ शुक्रवार आउ सका बापा मांस रखी तारी उपर आज भिड हबार अच्छे कहीं लाइन ना टोटाल आज कौन है सका पूरा लाइन पड़े। आउ बुधवार दिन आम घर छिया होता आउ काली भिड अपलोड हो पारानी कहीं आमर ये जड़े पड़िशा घर व्रत रोचे पुअर। तो पुओ ना बाबू आ व्रत रोचे काली माइक बाजुचे पूरा माने किसी शुभु ही ना आउ जानते कॉपीराइट क्लेम पड़े आसो। तो आज मंत्रपाठ चली टे बंद है तो से भिडियो आरंभ कर जो घर छिया होता मुझे भिड करता कि सब कम तो मत कराया पड़ा कहीं मार अंटा धरला सी किसी करें आ बापा आजमा अच्छी धूली है मैंने बापा देह खराब हो। तो से लोक जो लोक करुले सहित मिसिक मुझे सारदेली ए देखा घरटा पूरा ठीक है मैं पूरा एबे ठीक है किंतु तलटा माने जो कांथ भांगी से भाई अच्छे आ कहीं आर वर्ष को छण टोटाल मिलनी तो आर वर्ष को जहाँ गोटे व्यवस्था करा पड़ो। तो लाइन ना आ तले चिकेन रोसे भी कर सारी मामा ना भिड करके देखा कौन है जानी लाइन पूरा दिन मान काटी आज आसला बेल बोधे राति हो। तो आमर गुरुवारिया लाइन काटे कि आज शुक्रवार कौन लाइन काट आम भी जानू। आ मामा तार ये बस कौन खाऊन खाली आंब जो देख से आंब आ जलजीरा ये सब पकई खाली से खात ये खाइब है जलजीरा ये खाइब पुआटा हैरान हम खाली ता पेट काटो ना तार असुविधा हम सब बेले खाली यारी पुओ हैरान ना पानी हम सब हम आउ माँ खाई सारे आ रोसे तो सरी जाइए माँ भी खाई सारे बापा भी केत खाई सारे केवल आम दीज अच्छु। तो चलतु तौक करेन्ट तो ना जहाँ भी हम करमु तौक चलतु मुझे तले जा सब देखा चल। गोटे मागिटा बंद कर माँ आज सजीव ना बतर ना काल सीना बाजाबाजी होता आज पूजा कर्म माइक भाई सब बंद तो आज माने आज राति शरीर सब बंद हो एत जोर बजाऊ करी बाबा जीवन दुकान आड़े नहीं गाड़ी रो नहीं कि जाई थांदी कसार सीजन तरकारी सीझे
सॉरी फास्ट मोर मोर सॉरी सब सारा मोर ये बिलातुला भल लगे से बिलातुला भल नथला बारे बिलातुला माने हमरे घर बिलातुला भारी आंबे आंबला लागला किंतु भल नथला ते करे भारी भल ତାଙ୍କର କହିବାକୁ ଆସିଛନ୍ତି ଯୋଉ ବ୍ରତ ଆଜି ସନ୍ଧ୍ୟାବେଳେ ଖାଇବାକୁ ଦେବେ କହିତେ ଯାଇଛନ୍ତି ସବୁଠୁ ପଖାଳ ତ ଭଲ ଶାନ୍ତି ଅଛି ପଖାଳ ସବୁଠୁ ବେଷ୍ଟ ସଇଲା ମୋର ସଇଲା ଆগে ଚିକେନ ଅଛି ସବୁ ସରିବ ସାଙ୍ଗର ମାରା ଧରି ବଇଛୁ ନା ସେ ଟିକେ ପାନ ଫାନ ଖାଇଥାନ୍ତା ଭାତ ଖାଇକି ଉଠିଲା सी पुआटा ठीक टाइम उठी पड़ा तो धरी बई नदी खाली गरम पवन दउची दांडर डर लाଗୁଛି ଖଟ ବସେଇଲେ ଖାଲି ଉଠି ବସି ପଡୁଛି ଏବେ ଉଠି ବସି ପଡିଥିଲା ଦୌଡ଼ି ଗଲା ନହେଲେ ପଡି ଯାଇଥାନ୍ତା ଖଟ ତଳକୁ ଆଉ ସେ ଉଠି ବସି ପଡିଛି ଆଗରୁ କାନ୍ଦୁଥିଲା ଏବେ କାନ୍ଦୁନି आलू अच्छे हौ ता पाखरे मांस अच्छे तार सांगर सच किछि ना किछि ना सांगर सच जा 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 अब ड्रेस पिंदे देबा तो तांगर गीत बजा पुणी भी स्टार्ट करतले आ भात खाई सारी ट्यूशन छुआ पाठ पढ़ाऊली सी ए छुट्टी गले कहीं माइक बाजू ना छोट छोड़ा रोना तो से खायापी से जी आ मो बापा को नहीं जी दुकान को जो से जाती चा पीवाई तो आज वीडियो एति आली तो पूरा ब्लॉग वीडियो आसो कहीं काली माइक बंद हो ना किसी असुविधा हेनी तथापि आपको टी शुभुव ये बजाऊँच एत भी आसुनी तो से वीडियो करदेली आज वीडियो एति तो आशा करें आपण मानक वीडियो बहुत भल लगी तो जब भल लगी तो लाइक कमेंट करने को भूलें आ चैनल को जब प्रथम थर आसछन्ती सब्सक्राइब करने को भूलें तो रोचे देखा गोटे नुआ वीडियो रे।